जय श्री राम। राधे राधे। जय श्री कृष्णा। जय मेरे पूजनीय गुरु जी की। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ देसी खांसी की दवा। खांसी काली हो या मलगमी हो या सूखी हो, उसकी दवा लेकर के आया हूँ मैं आपको बता रहा हूँ, मेरी बात को आप ध्यान से सुने। खांसी की एक दवा है, एक तो मुरेठी आती है। मुरेठी को मुंह में हरदम दबा कर रखो, अरक चूसते रहो, उससे भी खांसी ठीक हो जाती है। एक अदरक का रस शहद में मिला के चाटें तो उससे भी खांसी ठीक हो जाती है। और जिसको कहते हैं कुकर खांसी, काली खांसी, उसकी रामबाण दवा बता रहा हूं मैं आपको। उसकी रामबाण दवा बता रहा हूं मैं आपको, उससे बढ़िया दवा कोई नहीं है। उससे दवा कोई बढ़िया नहीं है। आप जो पिया बासे के पत्ते ला करके और उनको सुखा करके और उनको तवे पे भून लो। तवे पे भून करके उसका पाउडर बना लो। पाउडर बना करके उसे मलाई या शहद के साथ, बच्चा हो या बड़ा हो, उसको चटाओ। कम से कम 1 हफ्ते चटाओ, उसकी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। पिया बासा, ये जंगल में मिलता है। पिया बासे के पत्ते ला करके और तवे पे भून करके उनका पाउडर बना करके उनको आप जो है शहद या मलाई में मिला करके चाटो तो कुकर खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। सबसे रामबाण दवा खांसी की, देसी दवा। बाकी तो मैंने आपको बता दिया कि आप जो है अदरक का अरख निकाल करके शहद मिला करके उसको भी चाटें, उससे भी खांसी ठीक हो जाती है। और एक दवाई और है कि खाने का सोडा लेकर के या तो मलाई में मिला करके चाटें, या रबड़ी के साथ चाटें। जिसको सूखी खांसी हो जाती है, धसका हो जाता है, उसके लिए रामबाण दवा है। पाउडर, उसके लिए रामबाण दवा है। आप जो है सोडा खाने का ले लें, या तो रबड़ी के साथ चाटें या मलाई के साथ चाटें, सूखी खांसी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। और गर्म पानी का ज़्यादा प्रयोग करें, गर्म चीज़ का ज़्यादा प्रयोग करें, बिल्कुल खांसी ठीक हो जाएगी। और गरारे करें, गर्म पानी के गरारे 1 हफ्ते तक करें तो उससे भी खांसी ठीक हो जाती है। और जिसके अंदर मलगम जम गया है, मलगम नहीं निकल रहा है,